हाँ जी। हाँ भाई, क्या चल रहा है? बस कुछ नहीं, जूस बना रही थी अपने लिए। आप कब तक आ रहे हो? यार मुझे 1 घंटा लग जाएगा, अभी ऑफिस से आ जाऊंगा मैं। ओके, खाओगे क्या खाने में? यार मेरा ना आज मन क्या खाने का पता है? हम्म। पनीर बिरयानी और वेज 65। हेलो हेलो। हैंग हो गया। हेलो हेलो, आवाज़ नहीं आ रही बिल्कुल भी। हेलो, सिग्नल नहीं है क्या? हेलो, तेरे को आ रही है आवाज़? हेलो, आवाज़ नहीं आ रही, कॉल बैक कर रहा हूँ।